बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं अकरम मौसमियात की ताज़ा तरीन और आम अपडेट के साथ आपकी खिदमत हाज़िर है। नाज़रीन, महकमा मौसमियात एक मरतबा फिर से बारिशों के हवाले से और ख़तरनाक तरीन तूफ़ानी महकमा मौसमियात ने जो है वो एक मरतबा सिलसिलों के हवाले से बड़ी और अहम तरीन अलर्ट जारी कर दिया है। मौसम में ख़तरनाक और तूफ़ानी तब्दीली होने जा रही है। जी नाज़रीन, मौसम में गर्मा के हवाले से मौसम में बड़ी तब्दीली होगी, इस हवाले से ताज़ा तरीन तफ़सीलात आ चुकी है। मुकम्मल तफ़सीलात वेदर सैटेलाइट्स वेदर रिपोर्ट्स की तरफ से जारी कर दी गई हैं। बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों, इस्लामाबाद, खत्ता पठवार, पंजाब, शुमाली वस्ती पंजाब, मुल्क के दीगर बलाई और वस्ती इलाकों में महकमा मौसमियात की रिपोर्ट के मुताबिक एक बार फिर से बारिशों का तूफ़ानी और तुग़यानी के साथ बड़े तबाही वाले सिलसिले मुल्क के अंदर पहुँच चुके हैं। यहाँ पर आपको बताते चले, मुल्क के अंदर एक मरतबा फिर से महकमा मौसमियात का कहना है कि मज़ीद 3 से 4 रोज़ जो है वो मौसम बदस्तूर मज़ीद जो है वो गर्म रहेगा। ताहम इसके बाद 16 से 17-18 सितंबर के दौरान महकमा मौसमियात का कहना है कि बलूचिस्तान की तरफ से मगरबी और ख़तरनाक सिलसिले मुल्क के अंदर दाखिल होने जा रहे हैं। महकमा मौसमियात की रिपोर्ट के मुताबिक इससे मौसम में तूफ़ानी तौर पर जो है वो बड़ी तब्दीली होगी। महकमा मौसमियात का कहना है कि एक मरतबा फिर से एक तूफ़ानी सिलसिलों के बायस मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों, कराची समेत सूबा सिंध के मुख्तलिफ इलाकों, बलूचिस्तान, खत्ता पठवार, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों, नरवाल, सियालकोट, राफताबाद, कोटा, चमन, इसके साथ साथ बलूचिस्तान के दीगर इलाकों में एक मरतबा फिर से बड़ी तबाही के साथ बारिशें होंगी और कई इलाकों पर जो है वो सिर्फ बादल छाए रहने की तवक्को है। महकमा मौसमियात का कहना है कि इसके बाद जो तूफ़ानी खतरनाक बारिशें होंगी, जिससे दर्जा हरारत में मज़ीद कमी आएगी और मौसम में सर्द जो है वो एक मरतबा फिर से आगाज़ हो जाएगा।